जी हेलो नमस्कार। आज हम लोग हिचकी के बारे में पढ़ेंगे, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हिकअप्स। ये क्या होता है हिकअप्स, इसके बारे में समझेंगे। ये किसके कारण होता है? ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम, डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन के वजह से, मतलब डायफ्राम के सिकुड़ने के वजह से ये हम लोग का होता है, हिचकी होता है। ये क्या डायफ्राम क्या होता है? मस्कुलर स्ट्रक्चर। डायफ्राम जो है मस्कुलर स्ट्रक्चर है, मसल से बना हुआ है। ये कहाँ पे इसका पोजीशन क्या है? बिलो योर लंग्स। ये हम लोग के फेफड़ा के नीचे होता है। डायफ्राम कहाँ होता है? फेफड़ा के नीचे होता है। किस चीज से बना होता है? मसल से बना होता है, मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। और ये हिचकी क्या होता है? अनकंट्रोलेबल, मतलब ये कंट्रोल में नहीं होता। और रेपिटेटिव, मतलब बार बार होता है और कंट्रोल के बाहर होता है। जब हिचकी आता है तो हमारे कंट्रोल में नहीं होता है। किसके कारण हिचकी आता है? डायफ्राम के कारण, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम के कारण ये हिचकी आता है। इसको हम लोग एक फिगर के माध्यम से समझेंगे। देखिए, ये हम लोग का डायफ्राम है। डायफ्राम किस चीज का शेप में होता है? छाता। छाता आप लोग देखे है ना, इसी के शेप में डायफ्राम होता है। अम्ब्रेला के शेप में होता है डायफ्राम। डायफ्राम को कौन कंट्रोल करता है? दो नस है, दो नर्व है जो हमारे डायफ्राम को कंट्रोल करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रेनिक नर्व और वैगस नर्व। जब ये फ्रेनिक नर्व और वैगस नर्व में कोई इरिटेशन या इंजरी होता है तो ये क्या होता है? इसका जो मूवमेंट होता है कॉन्ट्रैक्शन का, ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। देखिए, जब हम लोग सांस लेते हैं, जब हम लोग सांस लेंगे तो ये डायफ्राम जो है नीचे की तरफ आएगा। और फिर हम लोग का फेफड़ा अपने सांस नहीं छोड़ता है। जब नीचे आएगा तो डायफ्राम, जब डायफ्राम इसको ऊपर धकेलेगा तो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ेंगे। जब हम लोग बाहर से सांस लेंगे तो ये डायफ्राम ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा। और यही डायफ्राम नीचे से सिकुड़े, नीचे से ऊपर जब रिलैक्स होगा तो ऊपर जाएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ते हैं। तो ये डायफ्राम के मदद से ही हम लोग क्या करते हैं? सांस को लेते हैं और छोड़ते हैं। तो जब ये डायफ्राम जो है जिस रिदम से चलना चाहिए वो उस रिदम से आउट ऑफ रिदम हो जाता है, तो इसके कारण क्या होता है? हिचकी आता है हम लोग का। ये क्यों आउट ऑफ रिदम होता है? क्योंकि इसको दो नर्व कंट्रोल करता है, फ्रेनिक नर्व और वेगस नर्व। जब इसमें कुछ इंजरी या इरिटेशन होता है तो कंट्रोल पावर खो देता है, तो इसके कारण ये आउट ऑफ कंट्रोल होने लगता है। तो यहाँ से हम लोग का एयर जाएगा तो यहाँ पर एक वोकल कॉर्ड होता है। ऐसा हम लोग का वोकल कॉर्ड होता है जिससे हवा निकलता है, इसको आवाज निकलता है, इसको वोकल कॉर्ड कहते हैं। जब ये डायफ्राम अचानक जब आउट ऑफ कंट्रोल होगा तो एयर लेगा, अचानक छोड़ेगा तो डायफ्राम अचानक बंद होगा। जब अचानक बंद होगा तो हिचकी आएगा। ऐसे हिचकी आता है जब हम लोग का डायफ्राम कंट्रोल के बाहर हो जाता है तो अचानक क्या होगा? अचानक आएगा, अचानक छोड़ेगा, तो अचानक छोड़ेगा तो हम लोग का वोकल कॉर्ड है स्नोमा रहता है, अचानक बंद होगा तो हिचकी आता है। ये इस शेप के माध्यम से हम लोग समझेंगे। ये क्या है? हम लोग का डायफ्राम है। डायफ्राम क्या करता है? मार्क द बाउंड्री ऑफ चेस्ट एंड एब्डोमेन। डायफ्राम का ये भी रोल है कि हम लोग का चेस्ट और एब्डोमेन के बाउंड्री को बनाता है। ये बाउंड्री का भी रोल निभाता है। किसका? चेस्ट और एब्डोमेन। चेस्ट और एब्डोमेन के मतलब पेट के बीच में ये डायफ्राम रहता है। अब देखेंगे, देखिए डायफ्राम जो हिचकी है ये नॉर्मल है, सभी लोग को हिचकी आता है। बच्चा से लेकर बूढ़ा तक, जवान को, सभी लोग को हिचकी आता है। ये हिचकी जो है आता है, रहेगा 1-2 मिनट फिर ठीक हो जाएगा। तो किसी को 5-10 मिनट भी रहेगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन किसी को हिचकी 48 घंटा से ज्यादा हो गया, मतलब 48 आवर्स, 48 घंटा से ज्यादा हिचकी आ रहा है तो ये सीरियस है। क्या है? सीरियस है। यदि 48 घंटा से ज्यादा हिचकी आने लगा तो ये सीरियस है। आप फिर किसी डॉक्टर से मिले। यदि आ रहा है और फिर अप्रोप्रिएट, मतलब 90% हिचकी है जो आएगा और अपने आप खत्म हो जाएगा। लेकिन किसी को 48 घंटा से ज्यादा रह रहा है तो वो डॉक्टर से मिले। हिचकी किन किन कारणों से आता है? हिचकी किन किन कारणों से आता है? लार्ज मील, जब हम लोग ज्यादा खाना खा लेते हैं तो पेट भर जाता है, पेट पूरा भर जाता है, उसके कारण भी हम लोग का डायफ्राम का क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन बिगड़ जाता है। स्पाइसी मील, मतलब ज्यादा मसालेदार हम लोग खाना खाते हैं, उस कारण से भी हिचकी आता है। लार्ज एल्कोहल, यदि कोई शराब ज्यादा ले लेता है, एल्कोहल ज्यादा ले लेता है, तो उस कारण से भी हिचकी आता है। कोला ड्रिंक्स, मतलब कोई कोला ड्रिंक्स, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ले लेता है, उसके कारण से भी हिचकी आता है। स्ट्रेस और एक्साइटमेंट, यदि कोई ज्यादा स्ट्रेस में है या फिर कोई ज्यादा एक्साइटमेंट है, उसके कारण से भी हिचकी आता है। एयर सॉल्विंग, मतलब खाने समय कोई हवा निकल रहा है तो क्या होगा?
हवा का मात्रा हम लोग के फेफड़ा में ज्यादा हो जाएगा, इसके कारण डायफ्राम क्या होगा, आउट ऑफ रिदम हो जाएगा, उसके कारण से। चलिए अब हम लोग देखेंगे उपाय, इसका घरेलू उपाय देखेंगे, कुछ घरेलू उपाय है जिसको जल्दी हम लोग हिचकी को ठीक कर सकते हैं। जब भी हिचकी आए तो हम लोग क्या करेंगे, पानी को जल्दी पी लेंगे। जब हम पानी को पी लेंगे तो हिचकी शांत हो जाएगा। या फिर हम लोग थोड़ा देर सांस को रोक लेंगे। जब भी हिचकी आ रहा है तो क्या करेंगे, हम लोग सांस को थोड़ी देर रोक लेंगे, उस कंडीशन में भी हम लोग का हिचकी ठीक हो जाएगा। या फिर ठंडा पानी से गलगला करेंगे, गॉगल करेंगे, क्या करेंगे, ठंडा पानी से गॉगल करेंगे, उस कंडीशन में भी हिचकी ठीक हो जाएगा। जब बच्चे को हम लोग दूध पिलाते हैं, क्या दूध पिलाते हैं, तो बच्चे को अक्सर दूध पिलाकर हम लोग कंधा पर लेटा लेंगे, ताकि तो क्यों नहीं तो बच्चा भी दूध पीने के बाद देखते होंगे आप लोग तुरंत हिचकी करता है, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, बच्चा को दूध पिलाकर कंधे पर हम लोग लिटा लेंगे, तो उसको हिचकी आना बंद हो जाएगा। ये हम लोग ओवरऑल देखें हिचकी के बारे में। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, नमस्कार।